मैं दावे के साथ कहती हूँ कि इस नुस्खे को ट्राई करने के बाद आपकी खांसी छूमंतर हो जाने वाली है। तो अदरक को कट करके उसे ग्राइंड कर लेंगे। देन पैन में 1 कप गुड़, अदरक का पेस्ट, ये स्पाइसेस और घी डालकर इसे मिक्स करते हुए तब तक पकाएंगे ना जब तक कि पानी में डालने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से ना हो जाए, यानी कि टूटने ना लगे। अब इसे तुरंत ही बटर पेपर पर चम्मच की मदद से रखते जाएंगे, फिर हाथों में घी लगाकर इसे राउंड शेप में बॉल बना लेंगे ना, तो आप घर पर ही जिद्दी से जिद्दी खांसी का ये रामबन इलाज बना सकते हो।